हेलो, नमस्ते। तो आज मैं बनाने वाली हूँ ज़ुकीनी फ़लाफ़िल। तो ये स्नैक्स के लिए बहुत अच्छा 5 मिनट रेसिपी है। चलो इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमें एक ज़ुकीनी यानी तोरई को ग्रेट कर लेना है। अब ग्रेट किए हुए तोरई को हम साइड में रखेंगे और आगे पेस्ट बनाने के प्रोसीजर पे चलेंगे। अब मिक्सिंग जार में हमें एक बड़े कटे हुए कांदे को डालना है। इसके बाद हम डालेंगे 1 बाउल फ्रेश धनिया। अब यहाँ पर मैंने लिया है काबुली चना, जिसे मैंने रात भर पानी में भिगो के रखा था और सुबह बॉईल कर लिया। अब हम ये सब का एक स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। अब इस पेस्ट को हम ट्रांसफ़र करेंगे एक बड़े बाउल में। अब इस पेस्ट में हम ऐड करेंगे ग्रेट किया हुआ तुरई। इसके साथ ही हम ऐड करने वाले हैं कुछ मसाले। तो सबसे पहले हम डालेंगे आधा टेबलस्पून मिर्ची पाउडर। उसके बाद डालेंगे 1 टेबलस्पून धनिया पाउडर यानी कोरिएंडर पाउडर। 1/4 टेबलस्पून गरम मसाला। 1/4 टेबलस्पून जीरा पाउडर और नमक स्वाद अनुसार। तो यहाँ पर मैंने डाला है 2 टेबलस्पून बेसन। आप चाहे तो 5 से 6 टेबलस्पून भी डाल सकते हैं बाइंड होने के लिए। अब खट्टेपन के लिए हम ऐड करने वाले हैं लेमन जूस। लेमन जूस डालने के बाद हम इसका अच्छे से डो बना लेंगे। तो इसका डो बनाते टाइम हम थोड़ा सा भी पानी का यूज़ नहीं करेंगे, क्योंकि वो ऑलरेडी गीला है। अब जबकि डो तैयार है तब हम इसे शेप देंगे। आप चाहे जो शेप दे सकते हैं, तो मैं यहाँ ट्राई कर रही हूँ राउंड शेप देने का। अब ये रेडी है, तब हम इसे फ्राई करेंगे। अब ऑयल गर्म हो चुका है, तब हम इसमें धीरे धीरे करके 4 फलाफिल डाल देंगे। अब ऑयल में डालने के बाद हम इसे कम से कम 3 मिनट तक फ्राई करेंगे और 3 मिनट बाद हम 1 बाय 1 इसे टर्न करेंगे। अब ये गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं, तो समझिए हमारा फलाफिल रेडी है। अब ये रेडी हो चुके हैं, तो अब मैं इसको सर्व करूँगी मेयोनीज़ और सॉस के साथ। इसके साथ इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। आई थिंक ये स्नैक्स के लिए बेस्ट रेसिपी है, इसे ज़रूर ट्राई करिए। ये बाहर से क्रिस्पी है और अंदर से सॉफ्ट है, बिकॉज़ ऑफ दैट इसका टेस्ट और भी अच्छा आता है।